तो वापस हो चुके हैं आपके और मेरे भी फेवरेट गेम के अंदर, जिसका नाम है इंडियन बाइक ड्राइविंग चीटी गेम। और आज हम खेलेंगे भी और अपना चीट कोड भी दिखाऊंगा मैं, अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग चीट कोड मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। यार गेम में अपडेट आ गया क्या अभी? ये वाली बाइक कब से होने लगी स्टार्टिंग में? ये दूसरी बाइक मिलती, हम हमारे पर्सनल हेलीकॉप्टर से जाएंगे। इतना हड्डी क्यों यार? हेलीकॉप्टर में बहुत कम खाना खाया। यूट्यूब कम करो और एयरपोर्ट पे लैंड होने वाला है, ठीक है। बॉस एयरपोर्ट पे लैंड होने वाला है। आगे क्या मत या चलो नए मेंशन के पास। ये गाइस जा रहे हैं हमारे न्यू घर के पास। मेंशन गाइस देखो नीचे जाते हैं, नीचे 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 इधर आगे, नीचे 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 थोड़ा आगे आगे आगे, नीचे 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 नीचे। एंट्री पॉइंट किधर है? किधर है भाई? बहुत टाइम हो गया है। मैं खाली की जरूरत नहीं इधर ही है। एक सेकंड आया, वही एंट्री पॉइंट किधर है?